প্রিয় দর্শক শ্রোতা আমরা এখন আছি দিল্লিতে দিল্লিতে সেই ঐতিহ্যবাহী যে আপনারা দেখেছেন জামা মসজিদ সেখানটিতেই আমরা এখন অবস্থান করছি মসজিদটি অনেক বড় এরিয়া জুড়ে অবস্থিত এখানে আপনারা আসলে দেখতে পারবেন সব সবসময় মানুষের প্রচণ্ড রকমের ভিড় এবং এখানে সবাই এসে আল্লাহ আল্লাহ তালাকে স্মরণ করে এবং এই মসজিদটিতে দেখলেই বোঝা যায় যে আমাদের ইসলাম বা अल्लाह ताल प्रति विश्वास कतोटा गंभीर सेटाई हमारा इन्हने प्रकाश करते पड़े इसम आप जो वजू खाना ये देख रहे यहाँ जो स्टील का एक हिस्सा पैक है कैमरा लगाएंगे आप जो स्टील का वो पैक है तो जब ये मस्जिद मुकम्मल हुई मुकम्मल होने के बाद बादशाह ने कहा कि अय रबीआलमीन अपने महबूब सल्ला वसल्लम को एक हाजिरी दे, दे दो तो हमारे सरकार यहाँ पे वजू कर गए हमारी सरकार साल वसलम जहाँ स्टील का ये पैक है ये गए और जब बादशाह ने खाब देखा था मस्जिद का और वो नक्शा जब भूल गए थे तो जैसे ही हम सीढ़ियाँ नीचे उतरेंगे लेफ़्ट साइड में जो मजार बना हुआ है तो उन्होंने फिर क्या हुआ कि ख़ाब की तमीर को जो है फिर मुकम्मल किया और ख़ाब देखा और खाब देख के बताया कि नक्शा ये है उसी तरीके से उसी नक्शे के हिसाब से ये मस्जिद मुकम्मल हुई है अलहद मैं यहीं नोएडा का रहने वाला हूँ तो भाई ये मेरे मिलते हैं तो इनसे मैंने बातचीत की और बड़ा अच्छा लगा इनसे मिलके तो इंशाल्लाह खुदा हाफिज़